एक ऐसा पक्षी जो खुद को अपने ही बनाए हुए घोंसले में 4 महीनों के लिए कैद कर लेता है, यहाँ तक कि वह खाने के लिए भी बाहर नहीं निकलती। लेकिन वह ऐसा करती क्यों है? किसी के डर के कारण? नहीं। इस पक्षी का नाम है हॉर्नबिल। एक्चुअली होता क्या है, जब ये प्रेग्नेंट होती है तो कोई भी ऐसा पेड़ ढूंढकर जिसमें होल होता है उसमें अंडे देने के लिए चली जाती है और उस होल को मिट्टी से बंद कर देती है और उतना ही स्पेस छोड़ती है जहाँ से उसका पार्टनर उसको खाना खिला सके। अंडे देती है और उसी में रहती है पूरे 4 महीने तक, जहाँ उसका पार्टनर उसे डेली खाना ला कर देता है। और जब ये उड़ने लायक हो जाते हैं तो ये अपना घोंसला तोड़कर सारे उड़ जाते हैं और ये ऐसा इसलिए करते हैं ताकि इनके बच्चे सुरक्षित रहें और कोई भी इन्हें हानि ना पहुंचा सके।